हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। चिकन। देखिए प्याज फ्राई हो गया है। अब चिकन के मैं डाल दूँगी। देखिए मैं कैसे बनाती हूँ, बस सिंपल तरीक़ा से बनाती हूँ। देखिए प्याज हो गया तो चिकन डाल दिए, नमक डाल दिए। अब मसाला का पेस्ट और हल्दी डाल दूँगी और अच्छा से मिक्स कर लूँगी। देखिए चिकन बन के तैयार हो गया है। कितना अच्छा मसालेदार, कितना अच्छा टेस्टी लग रहा है देखने में। अब इसको उतार देती हूँ। सावन पड़ने वाला है ना, इसीलिए लास्ट बार चिकन खा ले रही हूँ।